फोल्डेबल मिनी वॉशिंग मशीन और साइज भी बड़ा है, क्वालिटी बहुत अच्छी है दुकान अल्हम्दुलिल्लाह। साफ बहुत होती है इससे रुमालों से। बहुत सारा देखो, खुद ही ऑटोमेटिक घूमने वाली है, उल्टे भी घूमेगी सीधे भी घूमेगी। हाँ, क्वालिटी बहुत अच्छी है। clockwise, बहुत सारे लोगों ने anti-clockwise। डिमांड किया था कि भाई वॉशिंग मशीन लेके आओ, वॉशिंग मशीन लेके आओ। सॉक्स वगैरह धोने होते हैं सर्दियों में आप लोगों को, और अबाया वगैरह धोने होते हैं ना, बेबी के बेबीज कपड़े जो है बेबी के धो कपड़े होते हैं ना, सकते हैं, बेहतरीन चीज़ है। ठीक मार्केट है। में तकरीबन मिलता है 8 से 9 हज़ार रुपये का, बट हमारे पास आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 5,500 रुपये का। जबरदस्त कहाँ से भाई। मिलेगा? व्हाट्सअप नंबर नोट कीजिएगा 031322216189। मैला हो गया पानी। कराची में कैश ऑन डिलीवरी है, 10 में एडवांस पेमेंट है। कलर के अंदर आपको मिल जाएंगे, कॉल नहीं करनी, जिस मैसेज करना होता है आप लोगों को। ये देख लीजिएगा, वाइट बिल्कुल पानी था, बिल्कुल कपड़ों का मिल सारा निकल चुका है। दुकान साफ करने वाली वो है ना कपड़े, तो क्वालिटी बहुत बेहतरीन है। साइज बिल्कुल बड़ा है, और इसको अगर आप फोल्ड भी कर सकते हैं, ठीक है, आप बेड के नीचे रख दो कहीं फोल्ड करके ना बेड के नीचे रख दो। ठीक है जी।